हायर फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन अगर ज़्यादा साउंड करता है, ज़्यादा वाइब्रेशन होता है तो आप कैसे उसे ठीक कर सकते हैं। देखिए जो हायर के टॉप लोड वॉशिंग मशीन है ये फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसका जो ड्रम है स्पिन के दौरान ये बॉडी के साथ टकरा जाता है और ये बॉडी के साथ टकराने के साथ साथ ही जो ड्रम है ये स्पिन होना बंद कर देता है और ये प्रोग्राम ये पूरा नहीं कर पाता है। फिलहाल देखिए अभी स्पिन होना शुरू हो गया और ड्रम देखिए कितना लड़ रहा है, कितना हिल रहा है। देखिए अभी ये जाके अचानक से ड्रम के साथ ये टकराया और ये बॉडी के साथ टकरा गया और बंद हो गया। तो दोस्तों देखिए अभी ये कैसे टकरा रहा है। तो इसके अंदर सस्पेंशन रॉड खराब है, उसे रिप्लेस करने से ठीक हो जाएगा।